देख भाई, पूरे गुजरात में राज अपना है। लोग साउंड तो बहुत बजाते हैं, पर जब कोको साउंड बजता है ना, तो अच्छे अच्छों का सिस्टम हिला डालता है। बोले तो गुजरात का एक ही किंग, कोको साउंड। तुम अंडे से निकले नहीं थे, तब से हम यहाँ पे राज करते। कोको एकॉस्टिक बोले तो सीए ब्रांड। लोग मार्केट में कचरा सामान बेचकर ब्रांड करते हैं, मगर याद रखो, असली ब्रांड एक ही है, सीए ब्रांड कोको एकॉस्टिक। कोको एकॉस्टिक गुजरात नंबर 1 ब्रांड सिंस 1999। SB नाम तो सुना होगा, डीजे कोको।